सोशल मीडिया पर सारा हुसेन की खुबसूरत लव स्टोरी काफी वाइरल हो रही है, नाए दिली, कहा जाता है जहां प्यार हो तो कोई सरहद उसे रोप नहीं सकती। ऐसा ही हुआ कराची की लड़की के साथ, उसे मुंबई के लड़के से प्यार हुआ, सोशल मीडिया पर सारा हुसेन की खुबसूरत लव स्टोरी काफी वाइरल हो रही है, हुमनस फ़ पॉम्बेन ने अपने फेस्बुप पेज पर उनकी खुबसूरत लव स्टोरी शेर की, उन्होंने बताया कि कैसे एक कराची की लड़की को मुंबई के लड़के से प्यार होता है और कैसे फिर वो भारत आकर रहती है। प्यार, रॉमेंस और विवाह के आइडिया ने फेस्बुक पर लोगों का दिल जीत लिया है। पोस्ट में सराह ने बताया कि कैसे उनको अपने दोस्त मुस्तफा दाउद से शादी की और मुंबई में आकर वो रहने लगी, शराब के नशे में छट पर चड़ गया शक्स और सो गया किनारे पर जिसने भी देखा रुख गई उसकी सांसे बता दे, शादी के बाद सराह और मुस्तफा की जिंदगी काफी उतार चड़ाव भरी रही, भारत आते ही उनकी घंटों तक कास्टम्स और सेक्योरिटी चेक में चेकिंग की गई उनको ऐसा लगा जैसे उनका हनीमून सरकारी दफ्रत्रों में ही होगा, शादी के दो महीने बाद ही वो पती के साथ मुंबई शिफ्ट हो गई और उनके पती की जॉब चली गई, इस हादसे के बाद किसी ने उनका साथ नहीं दिया, बच्चों ने घर से निकाला तो तीन दिन तक बैठी रही सडकों पर, बेटा बन कर आया पुरी स्वाला और किया ऐसा जिसके बाद सारा और मुस्तफा की जिंदगी पूरी तरह से बदल चुकी थी, दोनों ने चोटी जॉब्स धूनने की कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हुआ, जिसके बाद तीन महीने तक सारा हड़ डपरेशन में रही, उन्होंने अपने घर में कुछ नहीं बताया, वो राद भर रोती थी और पती मुस्तफा उस वक्त परिशान रहते थे, उन्होंने बताया हमारे पास खाने तक के पैसे नहीं थे, हम राद को पैदल निकलते थे और एक ही आईस्क्रीम शेयर करते थे, उस वक्त मैंने दुख की घड़ी में पुराने यादे याद की जब हमने साथ में अच्छा समय बिताई था, उसके बाद मैंने सोच लिया कि अब जो है वो मुस्तफा ही है, हर मौकों पर मैं मुस्तफा का साथ दूँगी, जिसके बाद उनके पास आई दिया आया कि क्यों न पाकिस्तान में जो वो मेकप आटिस्ट का काम किया करती थी, क्यों न यहाँ शुरू किया जाए, 13 साल ड्राइवर बनक जिन्दगी फिर ट्राक पर आगई, अब सारा हमेकप आटिस्ट का काम करती हैं और मुस्तफा उनकी बिजनेस में मदद करते हैं, एक अपरेल को उनकी यह स्टोरी शेर हुई थी, जिस पर 7000 से ज्यादा रियेक्शन्स मिले, और 300 सेकेंड ज्यादा लोगों ने उनकी स्टो लोगरें